तो इंसान की जिंदगी का गौर करें तो क्या है सबसे ताकीद बम आजाम किन शराब के लिए, तो नमाज जिनाजा के लिए ज्यादा ताकीद से वाजिब है। तो आपका आजान और अकामत पड़ा हुआ है, अभी नमाज का इंतजार है, बस आपका जिंदगी यही है, आपका जिंदगी लम्हा यही है, अभी नमाज के लिए इंतजार में है। हमें मस्तियां अल्लाह और हमें वो अल्लाह, अभी तक तो हमें रिश्ता का पता नहीं है, जब रिश्ता का पता चले तो सवाल पैदा नहीं होता, वो गलती में मुस्तकी हो या रिश्ता सुस्ती हो इन जिस्म को सजा दे देगा, एक रकत को सुस्ती करे तो 10 रकत उसको पढ़ना दे। तुम मुझसे अल्लाह से जुदा करना चाहते हो ना, बस तो अमर कर ले, अमर करने का अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया हुआ है, अल्लाह ने फरमाया फिरिश्तों को कुल, तो अल्लाह वाह था, तो फिरिश्तों ने रसूलों को फरमाया कह दीजिए अल्लाह वाह, तो हम किसको कहते हैं जिसम को कुल, अपनी नफस जो है नफस तू ना कहे, खुदा दो है, खुदा एक है, खुदा बेनियाज है, खुदा ने किसी को पैदा बोल दिया ना पैदा होगा, खुदा खुदा के साथ कोई कुफू नहीं, खुदा मुमकिन वजूद है, खुदा मुमतरी वजूद है, खुदा वाजिब वजूद है, खुदा वहदत वजूद है, ये सब के सब अपने नफस को यानी अमल कर देते हैं। इसमें सबसे वाजिबा क्या चीज है, अपने रिश्ता किसके साथ बांध दिया, ये रिश्ता को जान दे, रिश्ता को जानने के बाद फिर इंसान व्यक्ति बन कभी मस्जिद और हराम का यानी कि उसकी
and the temple is used. चौकट चौकट पर मुंह रखकर अल्लाह के कौमी जन से आप नहीं हुए आप नहीं ढूंढना आपको डरने वाले आप वो यात्रा खो जो इस तरह करते हैं ये चौकट को मुंह रख के रो देते हैं आप नहीं रो रहे वो रोने वाले यात्रा उनको भूलना नहीं है उसके बाद मोहम्मद नियामत के रब देखा उसके बाद मेरी ये नियामतों को मेरे हुक्म یہ چیزیں ہیں ہم قرآن سے اس مطابق سرور کائنات محمد کی آپ یہ دیکھو ایک لفظ یعنی کہ فرماتے قومی لے رہے لکڑی بالکل نہیں سویا تو تھوڑا سا سو جاؤ جب رسول سونے والا تھا تو سو جاؤ قرآن فرمانے کیا ضرورت ہاں بالکل نہیں سویا اس دن فرماتے ہیں تھوڑی سی سو جاؤ عام انداز ہے ازواج حقوق کو پورا کرنا لگا کیا تھا یہ جی پی ڈائمنگ کو پوچھتے یہ جی پی ڈائمنگ آپ کو بھی تم آتے تھے آتے تھے جب میں آسمان کو دیکھی تو اس میں ایک ستارہ تھی اس کے بعد مجھے اللہ کی طرف سے یہ بھی شروع ہوتی سبحان ملک الحی لا سلام ولا یمام ولا یمین سکون کو دوسرا جب یہ ملک مجھے مل گیا اس دن سے مجھے اون آنا ختم ابھی اون پر یعنی کہ نیند سے کنٹرول کرنے والا وہ کسو اسی کورس کرنے والا ہی سرور کرنے پر بات صحیح ہے میری پیدا ہونے سے پہلے مجھے اس چیز کا پتا لوگ جب اس گھرے میں تھے اس وقت میں اپنے آپ پہ نہ دیکھے اس وقت کی سب کے سب مجھے پتا تھا تو جتنی رحمین کو پھر اسی طرح وہ ماحول ماحول میں جتنی رحمین کو فرمایا آپ کتنا بڑا بنا سکتا ہے اتنا بڑا بنا سکتا ہے اس کو دیکھا اس کے بعد آپ چھوٹا کیا بنا سکتا ہے فرمایا یہ انڈے کا اس کو انڈے بنانے کے بعد اس کا وہ خالی وہ چھکے تھے میں اس میں جا سکتا ہوں تو جتنی رحمین وہاں تشریف دے دے تو ادھر بند کر مخول مخول مل گئے اس میں بھی اتنے یعنی کہ وہاں سے مسکراتے ہوئے اس طرح کا لیا اپنی پاور کو کھلیا اس وقت اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرمایا جبریل امین اور کچھ نہیں ہے یہ روح امین یہ امین کا ایک روح ہے جب بندہ بن گیا تو یہ چیزیں کیا ہے بالکل یعنی کہ اس کو مر وہ خدا کے اثر آنے سے بغیر اس علم میں آگے گیا تو پھر وہ آج یہ برداشت سے وہ کچھ ہوگا آہستہ آہستہ قدم رکھے نرمی نرمی سے تو یہ چیزیں ہیں ایک تو یہ سوری ہے ایک تو ایک معنی تو یہ دونوں کو مشقت ہے کم سے کم یہ 24 گھنٹے میں آپ 3 گھنٹے تو اللہ کے حضور میں تو آپ نہ دکھا دے میں آپ کو زیادہ نہ ہو تو 3 گھنٹے پھر جائیں گے اس میں بھی رات کو چلو 1.5 گھنٹے دن کو 1.5 گھنٹے اس طرح کرنے کے لیے تیار نہیں مطلب کوئی نہیں یہ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں کس طرح نہیں کر رہا تھا اللہ تعالیٰ کا ہاتھ کو دیکھو اس کے تو شکر کس طرح کرتا نبی دیگا کو جادو رہا ابھی سے بدی نہیں ہماری ردی کا گاؤں کا ہمارا بولی ان کو پانی لے گیا رو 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 کے بالکل ایک عجیب تو دادی نے فرمایا یہ آپ کتنے کیوں روتے آپ نے سر روتا تو ہم کو پانی جاتا ہی نہیں تھا تو میں آپ نے پانی لایا تو میں نہیں لے میں اللہ کا نظام پر ایک مزہ ہوں میں نے پانی اٹھایا تو میں نے ادھر ہاتھ منہ کے نزدیک لایا تو منہ نہیں کھولا تو میرا بس کیا ہے منہ کھولا میرا ہاتھ میں منہ میں نہ ڈالے تو پھر میرا بس کیا ہے اس نظام پر میں مہو گیا جب انسان کی جب اس معیار پر پہنچتے ہیں اس سٹیج پر پہنچتے ہیں تو بھی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر عشق ہوتے ہیں عشق کی انتہا وہ ہے حضرت ابراہیم جب
इधर मैं देवी के लिए तैयार हो गया, तो जितने जानवी प्रसिद्ध आया, मैं काली प्रसिद्ध आया, तीसरा भी प्रसिद्ध आया, उनसे मदद मांगो, गई मदद मांगते हैं ना? पानी का वो फिर से आया, हर कुछ हवा का फिर से आया, सब आके उधर घुमाए इब्राहिम हमसे मदद मांग, घुमाते हंस बुली, इसलिए बल कुर्बाया बेखतर कूद पड़ा कश मजबूत में अपन के शक्ति मत तमाशा में रब क्या फरमाते हैं आपको अमर हो जाता है या नारो पूर्णी बदबन सलामना जो इब्राहिम जिस पर चाहते किस पर सलामत रखू जो इब्राहिम चाहते न गर्म न ठंडा करके इतना ठंडा नहीं जो इब्राहिम को आसाइश जिस पर हो थोड़ी सी दिल दे एक दिन क्या हो गया नमरूद ने खुदा को शहीद करने के लिए उसका ये प्लान इब्राहिम का खुदा तो खुद खुदा तो दावा कर किया हुआ है तो वो शहीद करने के लिए उसने प्लान ही बनाया तो फिर लकड़ी उसका मीनार बना के कोशिश किया तो वो खुदा को तो कमी हो गया बुजुर्ग आया बुजुर्ग यानी कि बैठ के जमा है वो बुजुर्ग नहीं ये हवा का वो द्वार आने के बाद उसको उड़ा दिया उड़ाने के बाद फिर उन्होंने क्या किया पिता को ये थे तो फिर शहीद का कुछ उम्मीद अति हो गया फिर अच्छी वो गया जीत गया जीत जीत नहीं जीत क्या जिस नहीं होते जीत तो उसके आँख बिल्कुल क्यों सीधा होते हैं उसका बिल्कुल शाहीन खूब वो शाहीन होते ऊपर होते बेड उठा लेते उसमें हाँ जी उसको चार उन्होंने पाल दिया पालने के बाद उसको कामयाब होने का एक वाक्य था उसकी माँ तो तब से वफात हो गया था वो नमरूद लाने जी के पास उसकी वालिदा का एक जूता था जी अगर उसको हाथ ना हो तो फिर उस गंदे में तो जूते वालिदा का जूते लाकर मुंह पे रखते थे बहुदा को ये पसंद अच्छी वजह ये इस पर कर लिया तो फिर वो उसके बाद वो उसको पाला पालने के बाद जब मन मन गोश्त खाने का जब उसके पेट पर पहुंच गया तो चौबीस घंटा उनको यानी कि गोश्त बंद कर लिया उन्होंने एक जैसे बक्स की शक्ल में एक ऐसी चीज बनाया वो खुद को खुद का वजीर उसमें आ गया उसमें आने के बाद फिर मेजे पे गोश्त निकाला उस भूखे में वो लोगों ने उठा लिया जैसे दुनिया एक यानी कि तवा की शक्ल में इतने यानी छोटे नजर आना शुरू हो गए तो अल्लाह को यानी तीर मारा तो तीर को यानी सुर्ख बना के अल्लाह ताला ने उसको ये वालिदा का जूते दूर में रखने की सूरत में उसको हल कर दिया शुरू हो के उन देखते वहां नीचे उतरे बस इब्राहिम का अल्लाह को हमने शहीद कर लिया है अब ईद माना मगर हजरत इब्राहिम अलहमदिल्ला जी हाँ इब्राहिम काफिर को जिस बिल्कुल हिदायत होना ही नहीं तुम्हारा मन हम देख लेते वो मशीन से निकलने वाला सूरज को थोड़ा सा मांगी से निकाल दिए फिर देख लेते उसके बावजूद भी उसको नहीं होगा उसके बाद हजरत इब्राहिम फरमाया वो ईद मनाने के बाद सब बोले सर मुझे इसमें थोड़ा सा शक है उसको आप मुझे आ गए मौत होने के बाद फिर जिंदा आने का एक तरतीब पा मुझे आ रहा फरमाया उनको सर अपने पास रखो चूर चूर करने के बाद उनको बताओ सर जगह जगह में जिला ले जा रहे थे उनको कहेंगे उसके बाद फिर आप ये पढ़ो तो वो परंदे आते हुए उनके सिर के साथ फिर अपनी हालत पे आकर पूरी मजलिस में चक्कर करते हुए फिर परवास हो गया फरमाते काल बला वला किन्नियत में प्यारे अल्लाह तू पर शिक होकर तू पर तला तुम होकर नहीं मेरे दिल को बहुत से यानी कि ज्यादा से ज्यादा भुखमनी हो
इसलिए आपको ये सवाल फरमाए हैं, कर दिया है। तो ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फरमाने, तो वो फिर वो इन्होंने बताया इब्राहिम का खुदा है। फिर किस तरह जरा दिखाया, फिर मुतमईन होते होते मैंने उस स्टेज पर क्या है जी, बुलाद का दो किस्म है, एक सीढ़ी है एक झेली है। एक सीढ़ी और जेट जहरी है, एक फिदरी है एक तस्बी है। एक मादान से आते हैं, एक तोबा बयात करके वो बन जाता है। फिर दो किस्म का इसमें वशाक होते हैं, तो उनमें एक होते हैं कशफुल शुहूत वाला होते हैं, एक इल्हामी होते हैं। इल्हामी के लिए फाल हम हा हजूर हा वाह, जब तक फिर को हजूर को जब तक उसने यानी कि तो इससे बात रखने के बाद फिर उस चीज के लिए जब ये नहीं करेगा तब तक भी उससे बात नहीं करूंगा। फरमाया एक तो कशफुल शुहूत, तो फिर ये दो चीजें मैंने बात करने के लिए। तो फिर उस हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से होने वाला तो इब्राहिम करना सबसे होते हैं उनके लिए इब्राहिम को इल्हाम करना, मूसा को अल्लाह ताला ने कलीमुल्ला बनाना, बात करना, इसकी क्या वजह है? इब्राहिम से बात क्यों नहीं, इल्हाम क्यों किया? इब्राहिम का वालिदैन और अहजार और उसकी वालिदा जो खाने में जाते हैं, अब वालिदैन का बात बताता है कि मूसा कलीमुल्ला बनाने के लिए उधर आसिया फिरौन की आकर्षण दी, एक सालिहा वालिदा को पैदा हो गया, एक सालिहा एक वालिदा ने पाल दिया, उसकी दामन में पालने के बाद खुदा की आवाज को बर्दाश्त कर दिया। ऐसा कुरान में भी अल्लाह ताला ने बिल्कुल दिया कि मौजूदा फरमा इब्राहिम मूसा, इसलिए नाम का बिल्कुल यानी कि जरूरी है बिल्कुल गर्म हो जाए तो सुस्ती हो रहा हूँ, इसलिए हम सुस्ती होते हैं घर वाली रुजू से भी मैं रोटी पीता हूँ, रुजू है सर इल्लत की बिना पर वो अलग थी, ये भी हुक्म है। मगर इल्लत की बिना पर भी अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया औरतों के लिए मर्दों के लिए, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद जिक्र लगे वो वजूद में जब तशरीफ ले गए, जिक्र का पांच अक्सा में जिक्र कलबी सिली खफी और जली और जिक्र गैब, जब जिक्र लगे वो वजूद में जब तशरीफ ले गया खुद, हजरत आयशा को समझ लिया रसूल फट जाएगा या रसूल मर जाएगा या रसूल बहुत इतना चेक और इतना एक अजीब जलाल में तो जाकर कब अपनी ख्याल में आकर हजरत ऐशे ने पकड़ लिया, तू कौन ऐशा, ऐशा कौन, तो तुमने हजरत अब्बकर का बेटी, अब्बकर कौन, मैं मोहम्मद अब्बकर, मोहम्मद कौन, कौन मोहम्मद, कौन से मोहम्मद, खुद तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसके लिए अल्लाह ताला फरमाते हैं ला उक्सिमु बिहाजल बलाद अंत हिल्लुम बिहाजल कसम में शहर मक्का मक्का से कसम लेते हैं, शहर मक्का की कसम काबा की कसम नहीं, मेरी महबूब किसमें है इसलिए मक्का की कसम, उसमें तहिल्लुम ला या तहिल्लुम हिल से हिल हलाल से है, मैं जिक्र में चेखे मारो छलांग मारो जो भी करे तो हलाल ही हलाल, इससे फरमाया बेतुल खला में भी अल्लाह के जिक्र से उसकी तब रखे इससे भी हाल मिला रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। तो इसलिए औरतों हैज़ा हालत में उन्होंने अल्लाह को तो छोड़ दिए, जिससे ये हुक्म से उसको छूना नमाज पढ़ना उसके लिए यानी ममनू है, अल्लाह को याद कर देने क्या है, हमारे तो लोग बस उसी से बिल्कुल ऐसे गंदा हो गए जिसने अल्लाह को याद ही करना ही नहीं, इस कसम का यानी कि वाक़ा है तो उसके लिए चीज धुएं जाने के इसका भी शरी अल्लाह थे, वो शरी अल्लाह थे न कि उसके लिए बोलना जायज नहीं है।
مرض ہو چین اس کے لیے یعنی وضو سے یعنی پاک و پاکیزہ سے ہمیں وہ چکا ہے زیادہ زیادہ اس طرح وہ کریں اللہ تعالیٰ وہ چست بن جائے گا اور ٹھیک ہو جائے گا جب تک ہمارا گھریلو جب تک اس میں نہیں ہوگا تب تک ہم سستی پڑ جاتا ہے اور عجیب ہو جاتا ہے بالکل یعنی کہ جو بھی جنتا اللہ تعالیٰ کو ایک دفعہ یہ حضرت جنید کو فرمایا حضرت شبلی نے بکر شبلی نے حضرت بکر شبلی نے فرمایا اے پیارے استاد اور پیارے آقا مجھے اس طرح ہوتے ہیں مجھے جو بھی جانتا ہے اللہ میرے دل یعنی کہ سنبھال کر یاد نہیں ہے فرمایا شبلی تمہارے لیے اگر بازار کی یعنی کہ بازار سے 100 دینار تم سے چھین کر لے جائے تو کیا کرے تو میں پولیس کو رپورٹ کروں گا پھر کیا کرے گا جیل میں ڈال دوں گا پھر اس کے ہاتھ کر دوں گا پھر کیا کرے گا میرے دینا کو یاد رکھے شرم کرو شکریہ تم 100 دینار کے لیے اتنا یعنی احتجاج جو تمہارا دل میں اللہ جو چوری کر کے لے جاتے ہیں اس چور کے خلاف کوئی احتجاج چاہے ایک لفظ ہماری زندگی کے لیے کافی ہونے کے 100 دینار کے لیے اتنا اللہ جو چوری کر کے لے جا رہا ہے وہ خناس ہے وہ ابلیس ہے کچھ بھی اس کے ساتھ یہ چیزیں ہیں باقی میرے بعد میں سب اچھا تو سب اچھا گا لیتے ہیں تو جو بھی بات کیا گاڑی ہے